आजिठार भुवनेश्वर आरंभ हो भारत महासागरीय राष्ट्र समूह सम्मेलन 20 राष्ट्रर प्रतिनिधि जोग देउछन्ति। 3 दिन धरि हेबाकुथिबा ଏହି ସମ୍ମିଳନୀରେ 6 ଜଣ ପ୍ରମୁଖ କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଯୋଗ ଦେବାର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ରହିଛି। ଦେଶର ଅର୍ଥନୀତିର ବିକାଶ ପାଇଁ ସାମୁଦ୍ରିକ ବାଣିଜ୍ୟ ଅର୍ଥାତ୍ ନୀଳ ଅର୍ଥନୀତି ଉପରେ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେଇଛନ୍ତି ମୋଦି ସରକାର। ନୌବାଣିଜ୍ୟ କାରବାର ଦ୍ୱାରା ଦ୍ୱିପାକ୍ଷିକ ସମ୍ପର୍କ ବଢ଼ିବା ସହ ସାଂସ୍କୃତିକ ପରମ୍ପରାର ଆଦାନ ପ୍ରଦାନ ହୋଇପାରିବ ବୋଲି ଆଶା ବାନ୍ଧିଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର। ଏଥିସହ ସାମୁଦ୍ରିକ ସୀମାକୁ ସୁରକ୍ଷା ଦେବା ନେଇ ଏହି ସମ୍ମିଳନୀରେ ଆଲୋଚନା କରାଯିବ। ଭାରତ ମହାସାଗର ତଟବର୍ତ୍ତୀ ରାଷ୍ଟ୍ର ଅଷ୍ଟ୍ରେଲିଆ, ଇଣ୍ଡୋନେସିଆ, ମାଲେସିଆ, ଓମାନ, ନାଇଜେରିଆ, ତାଞ୍ଜାନିଆ ଆଦି ଏହି ସମ୍ମିଳନୀରେ ଯୋଗ ଦେବେ। ସାରା ଦେଶରେ ଓଡ଼ିଶାରେ ହିଁ ସବୁଠାରୁ ବଡ଼ ସାମୁଦ୍ରିକ ତଟ ରହିଛି। ପୂର୍ବରୁ ମଧ୍ୟ ଓଡ଼ିଶାର ନୌବାଣିଜ୍ୟ ପରମ୍ପରା ଥିଲା। ତେବେ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କ ଏହି ଯୋଜନା ଦ୍ୱାରା ଓଡ଼ିଶା ପୁଣି ଥରେ ସାମୁଦ୍ରିକ ରାଷ୍ଟ୍ର ସମୂହ ସହ ଯୋଡ଼ି ହୋଇପାରେ ବୋଲି ଆଶା କରାଯାଉଛି। ताले आप लोक मानू नहीं अर्थनीति कूटनीति राजनीति विकास करेंगे। जो कॉन्फ्रेंस होची इंडियन ओशन रिम कंट्रीज मानकर सम्मेलन एथु 20 देश देशर प्रतिनिधि अंतर्जातिक सम्मेलन में भाग नेबे। या भितर प्रमुख जो आलोचना हम 3टा दिगर हम गोटे हूँ वाणिज्य बा कारबार कि वृद्धि पाइब, परस्पर सहित सहयोग केमती करेंगे। आ गोटे हूँ आम सांस्कृतिक परंपरा और सभ्यतार परंपरा तो पुनरावलोकन परस्पर पाखे कि उपादान गच्छित अच्छी परस्पर मैंने कौन दिया निया करें ये विषय ये गोटे आस्पेक्ट है। आ सामुद्रिक सुरक्षा भारत महासागर एभली स्ट्राटेजिकली लोकेटेड जे भारत महासागर कौन से विचलन हेले अन्य क्षेत्र में व्यापी भारत महासागर सुरक्षा ये बहुत बड़ा जिन जो देश मान अच्छा 20 देश जो सेविंग्स जो विनियोग हो पार अर्थ जोटा कि हुए तो समस्त विनियोग हो पार अर्थ एकाठी मिसिले गोटे बहुत बड़ा फंड या तो ओडिशा सरकार निश्चय आग्रही हे ए सुजोग नापी कारण ओडिशा जो नौवाणिज्य परंपरा ओडिशा जो लंबा कोस्ट लाइन आम अच्छी पृष्ठभूमि सांस्कृतिक पृष्ठभूमि भी बहुत नौवाणिज्य परंपरा पर आधारित। तेणु ओडिशा सरकार चाहिए ओडिशा को गोटे मैरिटाइम हब भाव प्रस्ताव कर ओडिशा मन करूँ गोटे जातीय अंतर्जातीय स्तर मैरिटाइम इंस्टीट्यूट हम संभव मन करूँ जी गोटे सभ्यता विकास गोटे केन्द्र हम हो माराइन जियोलॉजी पर माराइन बायोलॉजी पर माराइन कौन कह ओशनोग्राफी उपर जेकोसी जिनस रिलेटिंग टू द सी स्टडी ऑफ सी करा पेट्रोलियम केमिकल्स रही पार मैंने कंटिनेंटल सेल्फ ऑपरेशन जे भूमि तले जो ऑयल अच्छी ड्रिलिंग द्वारा बाहर से गोटे अधिक रिसर्च गोटे सेंटर कर। विश्वकप क्रिकेट तृतीय क्वार्टर फाइनल रे मुहांमुही होइछन्ति पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया। टॉस जीति बैटिंग